Speciality Hospital, Datawal, Nalagarh. Modern, well-equipped OT, ICU, emergency, lithotripsy and facility for all type of general surgery, laparoscopic surgery, gynae surgery and other surgery also. रोपड़ में राष्ट्रीय सुरक्षा सप्ताह के तहत प्राकृतिक आपदाओं से निपटने के लिए आज रोपड़ में मॉक ड्रिल का आयोजन किया गया। इमरजेंसी के दौरान मानव जीवन को बचाना पहला कार्य है। इस मौके पर स्थानीय ट्रांसपोर्ट नगर में समूह अधिकारियों को सूचना मिली कि नदी में बाढ़ आ गई है। इस बाढ़ की चपेट में कुछ लोग आ गए हैं। इस पर तुरंत कार्रवाई की गई। NDRF के जवानों ने सतलुज नदी के किनारे पर रोइंग अकादमी रोपड़ के पास पहुंचा दिया। इस दौरान NDRF के युवाओं ने ये दर्शाया है। आपातकाल के दौरान स्वास्थ्य विभाग के डॉक्टरों ने भी डूब रहे व्यक्तियों को आर्टिफिशियल सांस देकर और ऑक्सीजन देने का डेमो भी दिखाया। इस अवसर पर श्री लखमीर सिंह अतिरिक्त उपायुक्त ने कहा कि किसी भी प्रकार की आपत्ति या आपातकाल के दौरान मानव जीवन को बचाया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि दुर्घटना के साथ निपटने के लिए जिला स्तर पर जिला टास्क फोर्स का गठन किया गया है, जिनके प्रधान डिप्टी कमिश्नर रूपनगर हैं। इस मौके पर ड्रिल के नोडल अधिकारी मेजर गुरजिंदर सिंह विनिपल जिला माल अधिकारी ने बताया कि प्राकृतिक आपदा के दौरान आम आदमी को आने जाने से रोकें, उस जगह पर प्रभावित व्यक्तियों को मदद करना, उनकी पहचान करना आदि सभी काम महत्वपूर्ण है। कुछ हुंदा ते की मकसद हुंदा है? इस मौका एक्सरसाइज का मेन मकसद ये है कि लोगों को कैसे अवेयर किया जाए। अगर बाढ़ आ जाती, बाढ़ प्रोन एरिया है, वहाँ पे विक्टिम हम रेस्क्यूअर पहुँचने से पहले, बचाव दल पहुँचने से पहले किस प्रकार से वहाँ के आम जनता अपने आप को बचा सकती है, उसका एक छोटा सा डेमो दिया गया। जैसे आपको नॉन कॉन्टैक्ट, अगर किसी के पास आपका ड्रम हो गया, टीन शेड हो गया या बोतल होगी, तो उसको कैसे यूटिलाइज करके अपने आप को सेफ बचा सकता है, इसका एक छोटा सा डेमोस्ट्रेशन दिया है। तथा दूसरा ये नॉन कॉन्टैक्ट, अगर हमारे पास कोई लकड़ी हो गई या फिर पगड़ी हो गया, दुपट्टा हो गया, उसके माध्यम से विक्टिम के पास आप नहीं तैरना जानते तो विक्टिम के पास फेंक आपको किस प्रकार से धीरे धीरे रेस्क्यू करके बाहर निकाल सकते हैं, उसके लिए आपको बचा सकते हैं। इसका एक छोटा सा डेमोस्ट्रेशन है। दूसरा इसमें है कि मॉक एक्सरसाइज में कि जितने भी स्टॉक होल्डर हैं, जितने भी ऑर्गेनाइजेशन, उनका एक कोऑर्डिनेशन रहा कि किस टाइम में अगर असली में इस टाइप का डिजास्टर आ जाता है तो किस प्रकार अपनी कार्रवाई को अंजाम दे सकते हैं। एक दूसरे का तालमेल को समझने की कोशिश की गई थी। सर कब रोपड़ से शमशेर बग्गा की रिपोर्ट।